हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं बनारसी घुमक्कड़ अरुण दुबे अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग घूम रहे थे तो सोचे आपको कामाख्या माता देवी का झलक दिखा दें और उसके बाद बटुक भैरव जी का। आइए चलते हैं, देखते हैं। बना लेते हैं क्या? दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कितना ही प्यारा मंदिर है। इसके पहले जो मूर्ति आप देख रहे थे वो माँ कामाख्या देवी जी का था। ये यहाँ की माला फूल की दुकानें हैं, आप देख सकते हैं। आइए दोस्तों अब चलते हैं बटुक भैरव जी जो कमच्छा स्थित में बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है, वो आपका उसका भी कुछ झलक दिखाते हैं। अच्छा ये कह रहे हैं मेरा घड़ी रख लेना, बस घड़ी वहीं ऊपर ही वाले रूम में पत्थर पे था। बस कुछ ही पलों में हम लोग मंदिर में एंट्री करते हुए और आपको दिखाते हैं वहाँ के कुछ अच्छे बटुक भैरव बाबा की जय हो। आइए दोस्तों मंदिर में एंट्री करते हैं। हर हर महादेव। दोस्तों इस मंदिर में और सारी प्रतिमाएं लगी हुई हैं, वो भी हम आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं आप पूजा करते हुए। ये पंचमुखी हनुमान जी का मंदिर है। दोस्तों आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत मंदिर है। दोस्तों इस मंदिर में रविवार को बहुत भीड़ होती है। खैर आज संडे है नहीं इसलिए थोड़ा सा कम भीड़ है, लेकिन बहुत ही भीड़ होती है और बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है बटुक भैरव जी का, कमच्छा स्थित वाराणसी सिटी में। और आप देख सकते हैं यहाँ पुजारी लोग पूजा करते हैं। ये महादेवी का मंदिर है, कलेश्वर महादेव। दोस्तों आप देख सकते हैं महादेव जी को जलाभिषेक हो रहा है। दोस्तों अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें, आपसे विनम्र निवेदन है। चलिए दोस्तों हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।